بسم الله الرحمن الرحيم class everyone السلام عليكم and today's session is regarding English Precis and Composition. ہم میں ابھی سب کا میوٹ رکھوں گی اور تھوڑا سا آپ کو ٹائم دوں گی اس کے بعد آپ جو ہے کوسچن آنسر کر سکتے ہیں ٹھیک ہے اور موسٹلی آپ کو پتا ہی ہوگا اس کا فارمیٹ کیا ہے سب سے پہلے اس میں دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں بیسکلی یہ اگر ہم اس پورے پیپر کو ڈیوائڈ کریں تو وہ دو چیزوں پہ جاتا ہے ایک سائڈ پہ جاتا ہے پریسی سبجیکٹو ون اینڈ ایک سائڈ پہ ہوتا ہے آبجیکٹو ون ہم لوگوں کو دونوں پہ ایکول کنٹریبیوشن دینی ایکول کنسیڈریشن دینی ہے ادروائز ہمارا کام نہیں ہوگا ٹھیک ہے اور یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ اپنا فوکس لوز کرتے ہیں اور پھر وہ ایگزامینر ہمیں پینلائز کرتا ہے سب سے پہلے جو ہے پریسی پریسی میں کون کون سی چیزیں ہیں اور کیسے اس کو لے کے چلتے ہیں اس کی کیا پریکاشنز ہیں وہ میں سبھی آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گی فرسٹ آف آل میں آپ کو ڈکٹیٹ کر دوں کہ اس میں ایریاز کون کون سے ہیں ایریا ون میں آپ نے کس کس پہ فوکس کرنا ہے ایریا ٹو پہ کس پہ فوکس کرنا ہے فرسٹ ون از پریسی یہ سمپل ورڈز میں کہا جائے تو آپ کو ایک پیس آف رائٹنگ ملتا ہے اس کو آپ نے کنسائز کرنا ہوتا ہے ٹھیک ہے لیکن اس میں ایک دو پریکاشن ڈوز اینڈ ڈونٹس یہ ہوتے ہیں کہ آپ نے اس سے اپنے ورڈس یوز کرنے ہیں رادر دین جو آپ کو رائٹر نے دیے ہوئے سیکنڈ میں ہوتی ہے کمپریہنشن آپ خالی یہ کہہ کے کہ میں کمپریہنشن پریسی اینڈ ٹرانسلیشن اگر میں ریڈی کر لوں تو مجھے جو ہے ضرورت نہیں رہے گی میں وکیب والا سیکشن چھوڑ سکتا ہوں تو یہ آپ کی رونگ اپروچ ہوگی آن دا ادر ہینڈ اگر ہم دیکھیں کہ آپ صرف یہ کہیں کہ میں یہ پریسی کمپریہنشن ٹرانسلیشن چھوڑ دوں اور آبجیکٹو وائز کر لوں تو وہ بھی غلط اپروچ ہے آر یو پیپل گیٹنگ صرف ایک میسج یس کا دے دیں اس سے مجھے آئیڈیا ہو جائے گا یو پیپل آر گیٹنگ صحیح اچھا جی اس کے بعد کیا آ جاتا ہے پریسی کمپریہنشن اینڈ ٹرانسلیشن دوسری سائڈ پہ اگر ہم دیکھا جائے یہ بیسکلی ہیڈ ہے لیکن ان میں مارکس نہیں اتنے آتے وہ یہاں پہ آپ کو بہت کم مارکس دیتا ہے اور یہاں پہ ڈفرینس کریٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے اچھا جب یہاں پہ ایک اور پریکاشن میں آپ کو بتا دوں اگر ایس اے کے پیپر میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو فلاوری اور فگریٹو ورڈز یوز کرنے ہوتے ہیں آن دا ادر ہینڈ پریسی یہ کمپوزیشن کے پیپر میں جتنا زیادہ آپ سمپل رہیں دا مور اٹ وڈ بی بیٹر کیونکہ اگر آپ جو ہے اس میں تھوڑا سا کمپلیکس اسٹائل اڈاپٹ کرو گے تو مائٹ بی ایگزامینر اس کو کمپریہینڈ نہ کرے آپ نے کمپریہینشن کا مطلب یہی ہے کہ آپ نے اس کو ایکسپلین کرنا ہے کہ آپ کو اچھے سے کمپریہینڈ ہو گیا ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہے ٹھیک ہے اب ہمارا آبجیکٹیو میں دو چار چیزیں ہیں جو کہ امپورٹینٹ ہیں وہ سب سے پہلی ہے نریشن دوسری ہے وائسز کائنڈلی پارٹیسپینٹ آپ اپنا بیچ میں اینوٹیشنز وغیرہ نہ کریں یہ نہیں میں ڈسیبل کر رہی ہوں انتہائی ویسے آپ لوگوں کی بات ہے کل بھی میں نے آپ لوگوں کو ایک بات سمجھائی ہے آپ سی ایس ایس کے اسپرنٹ ہیں آپ کیوں جو ہے اس طرح کی چیزوں میں نان سیریس ایٹیچیوڈ شو کرتے ہیں اب دیکھیں میں اس کو انڈو کروں گی آپ لوگوں کا سب کچھ چلا جائے گا دیکھیں اب آپ کا وہ شور ہے کتنی غلط بات ہے آپ لوگوں کی ابھی نیکسٹ ٹائم میں کبھی کسی نے ایسا کیا تو میں بالکل اس چیز سے خفا ہو جاؤں گی میں مجھے اس طرح کے نان سیریس اسپرنٹس نہیں چاہیے اپنی کلاس میں ٹھیک ہے نیکسٹ ٹائم کانشیس رہے گا اور میرے لیے کچھ مشکل نہیں ہے آپ لوگوں کو اگر میں کلاس میں ایڈ کر سکتی ہوں تو میں آپ کو ریموو بھی کر سکتی ہوں آپ لوگ پورا ردم ڈسٹرب کر دیتے ہیں پریسی کمپریہنشن ٹرانسلیشن یہ بیسکلی آبجیکٹیو یو کین سے یہ آبجیکٹیو سارٹ اس میں آتے ہیں ٹھیک ہے لیکن آن دا ادر ہینڈ آپ کو جس پہ کنسنٹریٹ کرنے کی ضرورت ہے الگ سے نریشن کیونکہ وہ سم ٹائم میں آپ کو 10 to 15 مارکس کا الگ سے کوشچن دے دیتا ہے وائسز ریسنٹلی اس نے کیا کیا تھا آپ کو ایک پیراگراف 4 to 5 لائنس کا دیا تھا اور کہا تھا اس کی نریشن بھی چینج کرے اور اسی کی پنکچویشن کرے سبھی کچھ ایک میں کہا تھا تو اس طرح سے اگر آپ کی گرامر میں کہیں کمی رہ گئی ہے لیکنگ ہے تو وہ پھر اس چیز پہ آپ کو پینلائز کرتا ہے تو آپ کے یہ ایریاز فوکس کرنے کے نریشن وائسز اور انالوجی رائٹ
उसके बाद एक है करेक्शन, ये आपने साइड बाय साइड, ये हमारा सेशन में साइड बाय साइड चलेगा, लेकिन इसके साथ साथ जो आपने डेली बेसिस पे चीजें करनी है और वो भी मैं आपको एक बार हाईलाइट कर दूं, वो हम लोग वैसे तो हमारे सेशन में डेली के 5-5 हम करते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है सभी यहाँ पे सेशन ले, तो इसीलिए बेस्ट वे ये कि मैं आपको बता दूं आपने डेली बेसिस पे क्या करना है। एक तो आपने यहाँ पे ग्रुपिंग ऑफ वर्ड्स करनी होती है डेली में, चाहे 5 आप कर ले, और प्लीज बिट बाय बिट रखिएगा। आप ज्यादा चीजें रखने की कोशिश करेंगे तो आपको खुद भी कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पाएंगे। बी सिंपल, बी कंसिस्टेंट, बी डिटरमिंड, ये नहीं कि एक दिन में आप 50 कर ले और अगले दिन में एक भी कोई नहीं, ठीक है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना, ठीक है। और उसके साथ साथ ऑन द अदर हैंड, अगर आप वीक का स्केड्यूल है, आप मंडे में ग्रुपिंग ऑफ वर्ड्स करते हैं, ट्यूजडे में आप इडियम्स करें, वेडनेसडे में आप जो है पेरो वर्ड्स करें, ठीक है। आपको इंग्लिश एंड करंट अफेयर डेली बेसिस पे काम करना पड़ेगा, ऐसे को एटलीस्ट आपका 1 ऐसे पर वीक होना चाहिए। बाकी यस्टरडे मैंने ऐसे पे जो क्लास दी थी उसमें मैंने आपको बताया था आप ऐसे के कंटेंट को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, कहाँ से ले सकते हैं, तो वो तो कल वाली क्लास में हो गई बात, ठीक है। तो ये आपने डेली बेसिस पे करना है, एनालॉजी और पेरो वर्ड्स एंड ग्रुप पेरो वर्ड्स, और इसके बाद आपने सिंपल जो वर्ड्स हैं वो कैब वर्ड्स वो भी आपने करने हैं। कभी भी आप इनमें से एक चीज पिक करें और ये आपका होता जाएगा डेली बेसिस पे। अच्छा जी, ये तो हो गया, आपको एक बार पूरा एक बर्ड आई व्यू दे दिया गया है कि इंग्लिश ग्रामर एंड कंपोजिशन में क्या होता है, ठीक है। लेकिन इन सबको क्रैक करने की अप्रोच डिफरेंट है, ठीक है। फॉर इंस्टेंस, हम मंडे को प्रेस ही करते हैं तो ट्यूजडे को कॉम्प्रिहेंशन करेंगे। कॉम्प्रिहेंशन थोड़ा इजीली जल्दी हो जाता है, और क्योंकि आपकी जो प्रैक्टिस, जब आप ये चीज सीखते हैं कि समराइज कैसे करना है, तो आप लोगों के लिए ये मुश्किल नहीं होता कि आप उसको एक्सपैंड कैसे करेंगे। जी अभी मैं 1 by 1 सबके बारे में बताऊंगी। क्लास यू पीपल आर देयर? एक बंदा जी, ठीक है, एक बंदे का हैंड रेज हो गया, ठीक है जी। ये अभी हम लोग सबकी प्रिकॉशंस डिस्कस करेंगे, कौन सी चीज के क्या रूल्स हैं, क्या रेगुलेशंस हैं, वन बाय वन मैं सब पे हाईलाइट करूंगी। आप इस चीज की बिल्कुल फिक्र ना करें। अभी फिल वक्त मैं आपको जो पहले बताना चाहती हूँ, सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज है, वो है प्रेसी। प्रेसी को लेके क्या इसमें, इसके बारे में बहुत सी मिसकंसेप्शंस हैं, हमने मिसकंसेप्शंस पे नहीं जाना, हमने जो हमें चीज चाहिए हमने वो करनी है। बहुत सी है कि आप सेम जो है वर्ड्स यूज कर सकते हैं लेकिन लिमिटेड है, और भी बहुत से मिथ्स बने हुए हैं। हमने एक्चुअल में प्रेसी का पर्पस क्या है, मैंने एमए इंग्लिश किया है तो प्रेसी हमने वहां पे भी की हुई है, ठीक है। नॉट एग्जैक्टली कि वो हमसे पूछे, लेकिन प्रेसी को बेसिकली इस तरह से लेके चलते हैं कि प्रेसी में 5 एसेंशियल्स हैं, ठीक है। 5 मार्क्स के होते हैं इसका टॉपिक, आप टॉपिक की कैसे करते हो, उसकी प्रेजेंटेशन, वर्ड काउंट लिखते हो, और थर्ड में इसकी प्री रेक्विजिट में आता है प्रेसी की कि आप उसके जो है वर्ड काउंट के साथ साथ काइंडली अननेसेसरी मैसेजेस ना करें। जी आप ये लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है, आप फिक्र ना करें, कल आपको ऐसे का मिल गया था, आज ये भी मिल जाएगा, मुझे बस इस पे फोकस करने दें, ठीक है। तो अभी मैं आपको सब कुछ बता दूंगी, डोंट वरी। अच्छा जी, प्रेसी में सबसे पहले चीज थी, मेरा फोकस आउट हो जाता है, आप चैट में सिर्फ रेलिवेंट, वेरी रेलिवेंट जो मैं बात कर रही हूँ, अगर आपको लगता है कि आप क्वेश्चन को होल्ड नहीं कर सकते तो अभी पूछ लें चैट में, अदरवाइज अभी आप मैसेज ना करें, मेरा फोकस थोड़ा अटेंशन डिवर्ट हो जाएगी। प्रेसी की हम बात कर रहे थे, प्रेसी जो वर्ड है इसका मतलब है आपने प्रिसाइज करना है अपने आइडियाज को। प्रिसाइज इस तरह से करना है कि आपके आइडिया की असेंस सेम रहे और वर्डिंग डिफरेंट हो, और यहाँ पे आपके प्लेइंग विद द वर्ड्स शुरू हो जाते हैं, यहाँ पे एक स्किल है, ठीक है। आपको पता है एक वर्ड के कितने कितने सिनोनिम्स होते हैं, लेकिन एक सिनोनिम को कहाँ पे यूज करना अप्रोप्रिएट, क्या ये वोकैब इन कॉन्टेक्स्ट है या नहीं है, क्योंकि हम सिनोनिम यूज करते हैं लेकिन एक चीज जिसमें हम लैक करते हैं वो हमें ये नहीं पता होता वर्ड यूज कहाँ पे कैसे करना है, किस कॉन्टेक्स्ट में आएगा। कल मैंने आपको, अगर कुछ लोग कल एब्सेंट थे, एक चीज छोटी सी रिपीट कर देती हूँ कि हर तरह का जो वर्ड है उसकी 2 तरह के उसके विंग्स होते हैं, डेनोटेटिव या कॉनोटेटिव। जो डेनोटेटिव है वो डिक्शनरी मीनिंग होते हैं, जो कॉनोटेटिव है वो वर्ड्स इन कॉन्टेक्स्ट होते हैं। मोस्टली पीपल डेनोटेटिव पे अच्छे होते हैं, बट दे आर वेरी बैड इन कॉनोटेटिव।
आप लोगों की सक्सेस फिगरेटिव यूज पैरेललिज्म सिंटैक्टिक्स जो कॉम्प्लेक्स ग्रामर का यूज है जो एक्चुअल में रिक्वायर्ड है सीएसएस के लिए वो आप कभी भी नहीं कर पाते अगर आपको इन दोनों का डिफरेंस ना पता हो. ठीक है, आपका एक्सप्रेशन कभी भी इंप्रूव नहीं कर पाएगा अगर आपको वर्ड्स और उसका यूजेज नहीं पता. सेकेंडली, प्रेसी में जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है वो टाइटल करता है. आपका टाइटल डिफाइन करता है कि वो जस्ट लाइक आप पंच लाइन होती है, सिनॉप्सिस होता है जो कि पूरे आइडिया को एक हार्मनी में एक लाइन में सम अप करता है. तो टाइटल का बहुत ज्यादा रोल है. यहाँ पे एक और मिसकंसेप्शन है, लोग समझते एक ही टाइटल दे दिया जाए इनफ है. आपने क्या करना है, अगर आप बाकी एवरेज स्टूडेंट से स्टैंड आउट करना चाहते हैं, आपने क्या करना है, आपने अपने एक्सट्रीम लेफ्ट पे जब आपकी प्रेसी लिख ली जाए तो एंड पे एक टॉपिक मेन टाइटल आपने ऊपर लिख दिया, आपने दो एक्स्ट्रा देने हैं उसको इन केस कि अगर उसको पहले वाला इतना अपीलिंग नहीं लगा तो उसे ये पता हो कि आइडियाज तो कॉन्फ्लिक्ट करते हैं, तो आप उन दो एक्स्ट्रा देंगे तो वो आपको पिनलाइज नहीं करेगा, सेफ साइड पे रहेंगे. ठीक है, प्रेसी की होगी ये दो पॉइंट्स. थर्ड में एक है कि हम लोगों को प्रेसी में कौन से आइडियाज को पिक करने हैं, उसके प्रोसेस में कौन से को छोड़ना है, हम ये कैसे डिसाइड करें, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है. प्रेसी में हमें वो आइडियाज को जो है छोड़ना है, कोटेशंस को छोड़ना है, आपने फैक्ट्स एंड फिगर को छोड़ना है, आपने एग्जांपल्स को छोड़ना है, अपने रेफरेंसेस को छोड़ना है, उसके अलावा बाकी सब कुछ एसेंशियल्स में लिखना है. लिखना जरूर है और आपकी जब आप ऐसा करेंगे तो आपका नेचुरली प्रेसी की जो अमाउंट है वो कम हो जाएगी, उसके रिक्वायर्ड नंबर नेचुरली खुद ही ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएंगे. आपको वर्ड काउंट तो करना है, उसका भी मैं अभी आपको बताऊंगी. ठीक है, एक बार मुझे इन सब पे करने दें और फिर मैं आपको एक छोटी सी एक पैराग्राफ की प्रेसी यहाँ पे करके दिखाऊंगी. मोस्टली हमारी क्लास में क्या होता है, ये इंट्रैक्टिव सेशन है तो हमारी क्लास में क्या होता है कि हम अगर मैं बता रही हूँ उनको ये प्रेसी में से इतनी ये वाली लाइन को हाईलाइट करती हूँ, आपने इतना करना है, तो उनका रिएक्शन ये होता है कि वो भी अपने पहले मुझे चेक कराते हैं चैट में कि ये मैंने लिखा है. हर स्टूडेंट अपना अपना कॉन्ट्रीब्यूट करता है, देन उसको मैं वहीं पे इवेलुएट करती कि ये सेंटेंस की क्या इसने प्रेसी ठीक की है 2-3 सेंटेंस में या नहीं की, मुझे वहीं से आइडिया हो जाएगी और यहीं से आपकी करेक्शन शुरू हो जाएगी. जी, नंबर नेक्स्ट में क्या है, प्रेसी की 3 थिंग्स मैंने आपको बता दी. फोर्थ पे जो इम्पोर्टेंट है, आपने कोशिश ये करनी है बहुत अल्टीमेटली कि ऐसा ना हो जैसे करप्शन. करप्शन का कोई अल्टरनेटिव वर्ड नहीं होता, होगा लेकिन हम लोगों को फोकस करना है कि अगर बेसिक असेंस का टॉपिक ही करप्शन पे है तो आप कोशिश करें कि आप करप्शन पे ही लिखिए, मतलब करप्शन वर्ड नहीं चेंज करना. हाँ, उसके अंदर जो है हॉल्ट कर दिया आपने, मतलब रुकावट को और भी बहुत से मिसमैनेजमेंट को आपने चेंज किया है, तो वो छोटी छोटी चीजें आपने सिनोनिम्स को चेंज करना है लेकिन बेसिक असेंस को चेंज नहीं करना, ये चौथी चीज होगी. लास्ट जो थिंग है प्रेसी में वो ये कि आपने यूज ऑफ कनेक्टर्स करना है. लोगों को प्रेसी करनी आती है लेकिन वो बहुत लूज आइडियाज होते हैं, एक आइडिया कहीं से उठाया, एक कहीं से उठाया और बस उसको जॉट डाउन करके लिख दिया, ना उसका कोई प्रॉपर हेड दिया, ना कोई प्रॉपर एंड दिया, तो वो फिर आपको वैसे का क्रेडिट देता है. और यही वजह है कि एग्जामिनर जो चीजें चेक कर रहा होता है कि आपका एक पीस ऑफ राइटिंग एक उसकी अपनी हार्मनी हो, अपनी कोहरेंस हो, वो नहीं मिलती. ठीक है, ये हो गया ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट प्रेसी. एक और यहाँ पे मिसकंसेप्शन है स्टूडेंट्स के माइंड में कि प्रेसी में जरूरी है कि हम ऊपर वाले सेक्शन से शुरू करें या नीचे से भी कर सकते हैं, कहीं से भी शुरू कर सकते हैं. जी, पहली बात है ये डिपेंड करता है टॉपिक पे. अगर आपको लगता है कि टॉपिक में आपको फ्लेक्सिबिलिटी दी जा रही है कि आप अपने आइडियाज को अपनी एक हार्मनी में एक शेप में लेके आने के लिए आइडियाज को ऊपर नीचे लेके जाते हैं तो इट विल नॉट बी अ बिग डिफरेंस, आप कर सकते हैं, अलाउड है. ठीक है, लेकिन अगर आपको लगता है कि वो आपको बताए स्टोरी लाइक कोई चीज रहा है जिसमें सीक्वेंस मैटर करता है कि पहला ये इवेंट हुआ, फिर सेकेंडली ये इवेंट हुआ, फिर थर्डली हाउ इट इज सपोज के यूथ से पहले बर्थ आ जाए. ठीक है, आई एम जस्ट गिविंग यू इलस्ट्रेशन. तो आपको एक जो नेचुरल पैटर्न है, अगर इवेंट्स का इस तरह का कोई काम है तो वो आप नहीं उसके प्रोसेस को उस इवेंट्स को उसी पैटर्न पे रखें. ठीक है, होप सो यू पीपल आर गेटिंग. अब यहाँ तक प्रेसी में हो गया, मैं आपको एक मिनट के लिए अनम्यूट करती हूँ, लेकिन एक बंदा जो है बोलेगा एक वक्त में. मुझे यहाँ पे कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिएगा, फिर मैं कॉम्प्रिहेंशन पे मूव करूंगी.
ये मैं अनम्यूट ऑल कर रही हूँ, लेकिन बाकी लोग अपना म्यूट करे, सिर्फ एक बंदा करे, बोले। मैडम कैन आई आस्क अ क्वेश्चन? जी जी मैडम, मैं सुना है कि अगर प्रेसी फेल हो जाती है, मतलब प्रेसी में एग्जामिनर आपको कम नंबर देता है, तो वो ओवरऑल पेपर कंपोजिशन का फेल होता है। ये पेपर पास करने के लिए जरूरी है कि आपकी प्रेसी अच्छी होनी चाहिए, इज इट राइट? देखिए मेरी बात सुनिए, ये बाकी लोग अपना म्यूट करें प्लीज, इट्स रिक्वेस्ट। सिर्फ जो बंदा बोल रहा है वो बोले, और बाकी जिसको सेकंड क्वेश्चन करना होगा वो हैंड रेज कर लेगा, ठीक है? बिल्कुल ऐसा ही है। देखिए आपके पास ऑलरेडी मार्जिन बहुत कम होता है, अगर आपका बेसिक क्वेश्चन प्रेसी एंड कॉम्प्रिहेंशन है, अगर आप वो ही नहीं करते ना, तो आप समझ लें कि वो फिर आपको पास नहीं करता, ठीक है? ये बात काफी हद तक ठीक है। अच्छा जी, जी उमर, उमर आपका क्वेश्चन है, करें, बाकी सब म्यूट कर दें प्लीज। जी अस्सलाम वालेकुम मैम। जी जी उमर, बाकी सब अपना म्यूट कर दें, अदरवाइज मुझे करना पड़ेगा, एक मिनट। अच्छा जी, पहले हैंड रेज करें जिसने क्वेश्चन करना है, उमर ने करना है, मैं उसको अनम्यूट कर रही हूँ। जी आई एम ऑडिबल? जी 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 बिल्कुल, अब आप क्वेश्चन करें। मैम अगर प्रेसी और कम्प्रीहेंशन में मतलब इतनी लोगों की तैयारी नहीं होती, जैसे आप तो माशाल्लाह आपने तो काफी मेहनत की है, अगर हम दूसरी जगह जो दूसरे उसके मतलब सेगमेंट्स हैं वहाँ अच्छी तरह परफॉर्म कर जाएं, जैसे एडीएम्स वगैरह हो गए और जो बाकी आपने उसके बताए, तो मतलब हमारा मार्जिन कम हो जाता है फेल होने? बिल्कुल नहीं, मैं आपको एक बता दूं, मैंने अभी आपको यही, शायद आपने शुरू का लेक्चर थोड़ा सा स्किप किया, मैं आपको यही बता रही हूँ कि आप ये समझ ही नहीं सकते, आपको सारे सेगमेंट्स पे इक्वली कंसंट्रेशन देनी है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको इसमें मार्जिन बहुत कम होता है पास करने का, वो ऑलरेडी आपको 5-7 नंबर देता है, बहुत कैंच के नंबर देता है, क्योंकि यही कंपल्सरी में होता है पास होना है आपने, 40-45 लेने हैं, बहुत कम एक्सेप्शनल मार्क्स होते हैं 60 से ऊपर जाए, बहुत कोई रेयर होगा, नहीं तो इवन टॉपर्स को भी 40-42-43 इतने इतने देते हैं, ठीक है? तो आपके लिए मार्जिन कम है, आपको मैक्सिमम इसी में से गेन करना है, तो आपकी कोशिश, घर बैठे आपने पहले सिलेक्टिव ही होना, आपने 110% तैयारी करके जानी, उधर जाके डिसाइड करना, ठीक है? होप सो आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चन, मजीद कोई क्वेश्चन तो नहीं है? अच्छा जी शान योर टर्न। जी शान जी पूछिए, शान अपना क्वेश्चन। एक्सक्यूज मी, अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम शान जी, बताइए आपका क्या क्वेश्चन है? मुझे थोड़ा सा मैम, मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ये जो आपने कहा है कि दो दूसरे हम टॉपिक्स लिख सकते हैं प्रेसी के एंड पे, तो शुड वी गिव अनदर हेडिंग ऑफ दैट के सजेस्टेड टॉपिक या दूसरा कोई उसके हेडिंग दे के? जी बिल्कुल, यही आपका बस क्वेश्चन? जी जी। अच्छा पता है आपने क्या करना है, जब आपने प्रेसी लिख लिया है, आपकी राइट साइड पे आएगा वर्ड काउंट, टोटल वर्ड्स, प्रेसी वर्ड्स, ठीक है? प्रेजेंटेशन, क्योंकि आपका हर चीज चेक हो रही है, आपकी प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करती है, ठीक है? और आपके एक्सट्रीम लेफ्ट पे आप कहते हैं सजेस्टिव टॉपिक्स, ठीक है? और उसमें आपने दो देने हैं, एक तो मेन आपने ऊपर दे दिया ना, टोटल आपके 3 होने चाहिए, ठीक है? थैंक यू। अच्छा जी आप म्यूट कर लें, अब शायद आपकी टर्न है। जी शायद शायद आई एम अनेबल टू हियर फ्रॉम यू, आप, मैं, आवाज आ रही है मैम आपको? जी जी अभी आई है जी, बताइए शाहिद। मैडम प्रेसी में कैसे हम अपने आइडिया को कम्प्रिहेंड कैसे करेंगे, क्योंकि उसमें तो काफी डिफिकल्ट लैंग्वेज होती है और स्ट्रक्चर भी जो होता है ना प्रेसी का, वो उस तरह नहीं होता जिस तरह रूटीन में हम पढ़ रहे होते हैं न्यूज़पेपर या कोई और रिटन मटेरियल, उसमें जरा घुमा फिरा के चीजें दी गई होती हैं, तो उसको आइडिया को पिक करना और उसको वहां से मेन चीज को उठाना काफी मुश्किल हो रहा होता है, कि इसमें रेफरेंसेस कौन से हैं, इलस्ट्रेशंस कौन सी हैं, थ्योरी तो हमें पता है कि रेफरेंसेस और इलस्ट्रेशंस उठानी है, लेकिन उधर नहीं समझ आ रही होती कि कौन सी चीज किस तरह रिमूव करनी है, क्योंकि आइडिया ही नहीं पिक हो रहा होता। जी शायद बस यही आपका क्वेश्चन?
आप म्यूट कर लेना, आपको आंसर करती हूँ. शाहिद और एनऑल जो भी आप लोग सुन रहे हैं लिसनर्स, आप लोगों के लिए कुछ यूं है कि देखिए जब आप प्रैक्टिस करते हैं ना, जो गलतियां अभी आप करेंगे और प्रैक्टिस के दौरान आपको पता चलेगा कौन सा आइडिया आपने पिक करना और कौन सा नहीं करना, ठीक है. और ये इतना मुश्किल नहीं है काम, इट इज जस्ट मैटर ऑफ प्रैक्टिस. आप प्रैक्टिस करें. फॉर इंस्टेंस मैं क्लास में देती हूँ आपको 3 lines कि इस यहां से लेके यहां तक आपने प्रेसी लिखनी है, उसको 1 line में लिखना होता है. 3 से जब यहाँ भी आप 3 से 1 में करेंगे तो क्या आपको लगता नहीं है कि आपका पेपर में हो जाएगा? आपको अभी एक मैं करके दिखाती हूँ, फिर आप डिसाइड कीजिएगा कि होता है कि नहीं. इतना मुश्किल नहीं होता जितना हमने उसको बनाया हुआ है. इट्स ओनली बिकॉज कि हम लोगों को चीजें हम प्रैक्टिस नहीं करते. क्लास आपको मेरी आवाज नहीं आ रही? हेलो, कुछ लोगों को नहीं आ रही. अब इसमें वो मैं क्या कर सकती हूँ, ठीक है. अभी मैं आपके सामने एक छोटा सा पीस ऑफ राइटिंग लूंगी, उसी की प्रेसी करके दिखाऊंगी कि उसमें कैसे आइडिया को पिक करते हैं और कैसे लेके करते हैं. जी सदब, आपका क्वेश्चन ये कि प्रेसी में हार्मनी कैसे आ सकती है. मैंने आपको बताया कंजंक्शन यूज करते हैं. जैसे आपने फर्स्ट टॉपिक सेंटेंस लिखा प्रेसी में जो उसका सेंट्रल आइडिया, उसके बाद आप आइडिया मतलब आप कर सकते हैं फर्स्ट कोमा, फर्स्टली आउटडेटेड हो चुका है. लेकिन कुछ लोग अभी भी उस चीज से नहीं निकले, अभी उनको इतनी आदत होती है फर्स्टली सेकेंडली थर्डली, ये चीज ऑब्सलीट हो चुकी है मॉडर्न इंग्लिश में. आपने क्या करना है, फर्स्ट कोमा जो आपको लगता है ये मेन आइडिया है, फिर आप उसको एक्सपैंड करें थोड़ा सा, 1-2 lines लिखी, फिर आपने लिखा सेकेंड कोमा जो आपका मेन आइडिया, थर्ड, और फिर जो लास्ट होगा आप कहेंगे टस, देयरफॉर, हाउएवर, कुछ भी इस तरह से आप कंजंक्शन यूज करते हैं. होप सो आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चन सदब. आप यस का आंसर दे सकते हैं मुझे चैट में. आपने वेयर टू राइट मिल गया शान, आपको क्वेश्चन का आंसर ऑलरेडी मिल गया है. अच्छा जी, सेंटेंस का स्ट्रक्चर काफी डिफिकल्ट होता है. वो इसलिए होता है क्योंकि उन्होंने आपको, अगर वो सीधी सीधी बात करेंगे तो आपको उसको समराइज करना है, तो आपको उनके लिए तो बहुत आसान हो जाएगा. फिर आप मार्जिन और डिफरेंस कैसे क्रिएट कर सकते हैं? आपने ब्यूरोक्रेट बनना है. आपकी इंग्लिश बाकी एवरेज पर्सन से अबव होगी और वो तभी होगी जब आप प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है. अगर आपकी प्रैक्टिस होगी मीनवाइल आप प्रिपरेशन फेज में अच्छे होंगे तो इस सेंस नहीं बनती कि आप वहां पे अच्छे आइडियाज पिक ना कर पाए. और सेंटेंस स्ट्रक्चर वहां पे नो डाउट मैं आपसे की बात से बिल्कुल 100% एग्री करती हूँ, थोड़ा सेंटेंस स्ट्रक्चर टफ होता है. लेकिन ये कि आपको यही तो उन्होंने चेक करना है. जी अदनान, मैं 1 minute आपको म्यूट करती हूँ, अनम्यूट करती हूँ, फिर रेज आपने किया हुआ है. जी जी अदनान पूछिए क्वेश्चन. जी मैम मेरा एक क्वेश्चन है. मैम ये पूछना था कि समटाइम्स अब ऐसा होता है कि प्रेसी के पेपर में प्रेसी जो होती है वो इतनी मुश्किल आ जाती है कि उसकी जो वोकैब होती है वो हमारी समझ में नहीं आ रही होती है, उसके वर्ड इतने डिफिकल्ट होते हैं, तो उस सूरत में कैसे डील करेंगे? अब हमें पेपर तो हल करना है और डेफिनेटली हमारी ख्वाहिश भी है कि हमने इसको क्लियर भी करना, तो इज देयर एनी शॉर्टकट, इज देयर एनी क्लू कि हम इसको क्लियर कर पाए? वेरी गुड क्वेश्चन. ये शॉर्टकट ये टिप होती है. देखिए हर इंसान परफेक्ट नहीं होता, उसके अंदर कोई ना कोई कमी होती है. आप मुझसे भी हो सकता है, मैंने डिक्शनरी तो नहीं हिफ्ज की हुई, हो सकता है एक आध जो है मेरी नजर से ऐसा गुजरे जो मुझे ना पता हो. तो उसके लिए बेस्ट यही होता है कि आप एक ना स्लाइट आइडिया, एक जो आइडिया और कॉन्सेप्ट चल रहा होता है ना उसकी असेंस को समझ लें. आप उसकी एग्जैक्ट मीनिंग तो वो पूछ ही नहीं रहा, ठीक है, आप उसकी असेंस समझ के और उससे मिलता जुलता वर्ड लिखें, क्योंकि आपको तो अलाउ ही नहीं है ना सेम वन लिखने की. तो इसमें यही होता है, बेस्ट वे यही है. आप लोग प्लीज न्यूज़पेपर रीडिंग शुरू कर दें. आपको 1 month तो पूरा मतलब जिस तरह से मैंने न्यूज़पेपर पढ़ने का वे बताया 1 month वैसे ही पढ़ना है. उसके बाद मैं आपको बता दूंगी कौन कौन से सेक्शन को एक्सक्लूड करना. अगर किसी को न्यूज़पेपर पढ़ने में डिफिकल्टी है वो अपना हैंड रेस कर ले ताकि मैं देखूं, अगर ज्यादा लोगों को डिफिकल्टी मैं डिस्कस कर लूं. अदरवाइज ये इंग्लिश की क्लास है, मुझे इंग्लिश को कैटर करना है. करंट अफेयर की ओरिएंटेशन में मैं आपको न्यूज़पेपर बता दूंगी, ठीक है. अच्छा जी, जी एक तो आप जी
आईफोन नाम भी आप लोगों ने पता नहीं कैसे कैसे रखे हुए जी। आईफोन जी क्वेश्चन पूछे आप। अच्छा जी समीउल्ला आपका भी कोई क्वेश्चन है? लेट मी चेक समी कहाँ पे। समी आप अपना हैंड रेज करेंगे मुझे पता लग जाएगा कहाँ पे है। आईफोन आपका दोबारा से अनम्यूट करूं अगर आपको क्वेश्चन पूछना तो। काइंडली इतना टाइम नहीं है मेरे ख्याल से अब कोई ऐसा इतना क्वेश्चन नहीं। आई होप सो आई हैव एड्रेस रिगार्ड क्वेरीज रिगार्डिंग प्रेसी। मुझे आगे चलने दे जरा ठीक है। अब कॉम्प्रीहेंशन पे आ जाए। कॉम्प्रीहेंशन आप प्रेसी में फिर भी थोड़े से डिफिकल्ट वर्ड्स चूज करें सिनोनिम्स वगैरह के लिए तो वो आपके लिए सही है, मतलब अच्छी चीज है। लेकिन व्हेन इट कम्स टू कॉम्प्रीहेंशन तो बिल्कुल सिंपल करेक्ट इंग्लिश चाहिए। उसके अलावा आपको इसमें ज्यादा उसके साथ फनकारियां लगाने की जरूरत नहीं, नहीं तो वो आपको फनकार बना देता है। भाई आईफोन इसमें माइंड करने वाली क्या बात है? मैंने यही बोला कि आपने नाम कैसे का रखा हुआ है, अप टू यू। अगर नहीं पूछना चाहते तो मैं आपको क्या कर सकती हूँ। समीउल्ला आपने पूछना रीडिंग का बता दूं। समी आप ना करंट अफेयर की क्लास में मैं बता दूंगी, सिर्फ आपका ही रहता है, यहाँ पे इंडिविजुअल में पूछ लीजिएगा ठीक है। अच्छा जी मुझे कॉम्प्रीहेंशन का बता दे। कॉम्प्रीहेंशन मैं शुरू कर रही हूँ क्योंकि इसके बाद हमारा ये सिर्फ 10 मिनट्स का रह गया है, उसके बाद फिर हम लोग बाकी सेशन पे जो ऑब्जेक्टिव है वो डिस्कस करेंगे। देखिए एक बात याद रखिए, आप ये लर्निंग फेज में कभी भी अपने क्वेश्चन को अपने तक नहीं रखते कि कोई बंदा क्या सोचेगा। आप यहाँ पे लर्न करने के लिए आए हैं। आप अगर हर चीज अपने अंदर ही रखेंगे तो आपकी मिसकंसेप्शन मिसअंडरस्टैंडिंग अंदर ही रहेंगी और वो पेपर वाले दिन जाके आपने पूरी नहीं करनी। जो एक्सपेरिमेंट करने यहाँ पे करने, डोंट प्ले विद द एग्जामिनर। अगर आपको कोई चीज यहाँ पे लगती है कि ये चीज मुझे पेनालाइज करेगी और ये चीज नहीं सही लग रही, मेरी सिक्स सेंस इस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर रही, तो आप पूछे माइंड करने वाली कोई बात भी थी? आप बहुत मैच्योर हैं, सीएसएस एस्पिरेंट है, इसमें क्या बात होगी? मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं कहा आपको ठीक है। एनीवेज कॉम्प्रीहेंशन पे आ जाए। आई एम सॉरी कि अगर आपने इस चीज का माइंड किया। वेल कॉम्प्रीहेंशन में डिस्कस करने वाली हूँ। कॉम्प्रीहेंशन में कुछ यूं है कि आप लोगों को अपने आइडियाज को एक्सपैंड करना है, इसका वे है। सबसे पहले आपने एक बार कॉम्प्रीहेंशन के पैराग्राफ को रीडिंग देनी है, जस्ट वंस। सेकंड टाइम में सेकंड स्टेप है आप लिखते जाए, आप लोग ना ये नोट कर लें कि इसका प्रोसीजर क्या है। कॉम्प्रीहेंशन में आपने सेकंड में क्या करना है कि आपने सेकंडली चीजों को कॉम्प्रीहेंड करने के लिए क्वेश्चन पढ़ना है कि आपको उसने बेसिकली पूछा क्या है। जो आपसे वो क्वेश्चन पूछेगा आपने दोबारा से पैराग्राफ थर्ड स्टेज में दोबारा पैराग्राफ रीड करना है, क्योंकि इट्स सो ऑब्वियस। अगर आपके ना टॉपर ने भी सेकंड टाइम पैराग्राफ रीड नहीं किया तो ये बात समझने में नहीं आती, क्योंकि उन्होंने थोड़ा कॉम्प्लेक्स दिया होता है, बेसिक सेंस में टाइम लग जाता है ठीक है क्लास। अच्छा जी सेकंड में कॉम्प्रीहेंशन में आगे, कॉम्प्रीहेंशन में दोबारा से मैं आपके क्वेश्चंस को एड्रेस करूंगी। सिर्फ एक मिनट दिए मुझे ठीक है। कॉम्प्रीहेंशन में आपने थर्ड स्टेज पे दोबारा से टू टाइम्स पैराग्राफ रीडिंग होगी। थर्ड स्टेज में आपने क्या करना है, क्वेश्चन को लोकेट करना है। आपको हल्का हल्का स्लाइट आइडिया हो गया होगा कि कौन सी चीज का आंसर कहाँ पे मिल सकता है। कभी कभार तो बिल्कुल सामने पड़ा होता है, लेकिन मोस्टली ऐसा नहीं होता। सीएसएस में ऐसा नहीं होता, पीएमएस में फिर भी सामने पड़ा होता है, आप इजिली लिख सकते हैं। और इसमें भी यही एक फोर्थ जो आपने काम करना है, आपको लोकेट कर लिया आपने कहाँ पे आपका क्वेश्चन लाइक किया हुआ है। आपने क्या करना है, आपने नंबर नेक्स्ट में जाके जो क्वेश्चन है उसी के क्वेश्चन से स्टार्ट करना है। फॉर इंस्टेंस व्हाट इज मेंट बाय करप्शन, ठीक है। वैसे वो इतना सीधा सीधा क्वेश्चन नहीं पूछता। आपने क्या करना है, करप्शन इज द, जो भी आपने पैराग्राफ में देखना है करप्शन कहाँ पे लोकेट किया है, आपने क्वेश्चन के एंड से शुरू करना है, मतलब क्वेश्चन को की बना के, ताकि उसको पता चले कि आप इसको ही एक स्टेपिंग स्टोन बना रहे हैं ठीक है क्लास। अच्छा जी डन।
नंबर नेक्स्ट, ये आपकी कॉम्प्रिहेंशन होगी। एक इसमें जो प्रिकॉशन है ना, आपने कोशिश करनी है सिंपल से सिंपल वर्ड, सिंपल से सिंपल एक्सप्लेनेशन दे क्वेश्चन की। आपको जब ऐसे करते हैं तो वहां पे फिगरेटिव होता है, आपकी इतनी अच्छी आपको इंग्लिश लिखने आ जाती है, लेकिन आपने अपने साथ इंग्लिश प्रेसी में आपने जितना सिंपल रह सकते हो उतना ही रहना है, अदरवाइज हो सकता है उसको समझ ना आए, वो आपको पेनलाइज करेगा। जितना आप सिंपल इंग्लिश लिख सकते हैं कॉम्प्रिहेंशन के पेपर में, प्रेसी के पेपर में, आप वही अप्रोच फॉलो करें। अच्छा जी, नंबर नेक्स्ट सेक्शन, ठीक है, नंबर नेक्स्ट में आ जाती है ट्रांसलेशन। कॉम्प्रिहेंशन में तो होप सो बिल्कुल सीधी सीधी है, अगर है क्वेश्चन तो मुझे बताएं, अपने हैंड रेज कर ले, मैं आपसे डिस्कस कर लेती हूँ, अगर नहीं तो फिर मुझे ट्रांसलेशन पे जाने दें। आपको है क्वेश्चन? अच्छा जी, जी सदफ, जी सदफ क्वेश्चन पूछिए आप। यस मैम, अस्सलाम वालेकुम। मैंने एक क्वेश्चन पूछना था कि वो प्रेसी में लास्ट पे क्वेश्चन करते हैं कि आपका इसके बारे में क्या ख्याल है, तो प्रेसी के अंदर से ही मीनिंग निकाल के लिखना है या अपना जो आइडिया है एनालाइज जो हम करेंगे वो देंगे? प्रेसी में नहीं पूछा जाता, आप कॉम्प्रिहेंशन कह रही हैं, आप कॉम्प्रिहेंशन में कहें ना। यस मैम, कॉम्प्रिहेंशन आपने प्रेसी कॉम्प्रिहेंशन में लास्ट। अच्छा, यस मैम, सॉरी, उसमें लास्ट क्वेश्चन में अपनी जो है ना वो आइडिया। अच्छा, नंबर नेक्स्ट कोई और क्वेश्चन पूछना तो वो भी पूछ ले, भी मैं एक बार। यस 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 मैम, एक क्वेश्चन और है कि कुछ क्वेश्चंस होते हैं जिनका आंसर जो है वो क्वेश्चन के अंदर से ही स्टार्ट करना पड़ता है, जैसा वो पूछ रहे होते हैं। जी जी, मैं आपको यही बता रही हूँ कि आपने मोस्टली क्वेश्चन के एंड में से ही उसका कीवर्ड्स लेके उसी से शुरू करना है आंसर, ताकि उसके लिए देखना, उसको पता लग जाएगा आपने चीज को कॉम्प्रिहेंड किया है। और दो तीन चार लाइनों में जब तक आपको लगता है ना आपने उसके क्वेश्चन का आंसर नहीं किया, आप तब तक लिखें। ये बिल्कुल गलत अप्रोच है कि आपने एक लाइन में ही आंसर लिखना है, ठीक है? ना ही उसके पैराग्राफ्स लिख देने, ना ही उसमें बहुत ज्यादा शॉर्ट कर देने। जी पूछिए सदा। मिनिमम जो है 3 या 4 लाइंस होनी चाहिए? नहीं, ऐसा देखिए इसमें पैरामीटर कोई नहीं है, डिपेंड करते, जैसे अब आप व्हाट इज आपकी ओपिनियन, जो आप कह रही है लास्ट में क्वेश्चन होता है कॉम्प्रिहेंशन में कि आपकी क्या ओपिनियन है, ऑथर क्या कहना चाहता है, अगर वो वाला क्वेश्चन ले लें तो आप उसके 5-6 sentences भी लिख लें तो वो माइंड नहीं करेगा, बल्कि अब वो खुश होगा, अच्छे मार्क्स देगा कि आपने कॉम्प्रिहेंड किया, आपने पैराग्राफ को अच्छे से अंडरस्टैंड किया तो लिखा। ये ना अकेडमीज वाले आपको मिसलीड कर देते हैं कि ये इतना ही होना चाहिए। अब देखिए आप उसमें आपका आंसर पूरा ही नहीं हो रहा तो इसमें आपका क्या कसूर है? अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो वो फिर आपका डिडक्शन होगी मार्क्स में से, ठीक है? होप सो मैम। जी जी पूछे मैम। मैंने ये पूछना था कि जो वो कहते हैं कि आप बताएं कि आप क्या इसके बारे में सोचते हैं, तो हमने जो पैराग्राफ में लिखा होता है उसी वही आंसर देना होता है अपने से बना के? आपने जो पूरे पैराग्राफ की जो आपकी अपना पर्सपेक्टिव होता है ना वो एक्सप्लेन करना होता है। अब अगर आप पैराग्राफ में से लेंगे तो वो तो पूरे का पूरा कॉम्प्रिहेंशन आपका गलत कर देगा, क्योंकि वो आपको कीज दे रहा है कि वो आपको चेक करने के लिए एवेल्युएशन वे बता रहा है कि ये ऐसे होगा तो ऐसे नहीं होगा, ठीक है? तो आपने ये गलती नहीं करनी, जैसे वो कह रहा है आपका जो अपना ओपिनियन है, अगर आपको उसके पॉजिटिव में आपकी उसके हक में है तो वो भी लिख दे, अगर उसके अगेंस्ट है तो भी लिख दे। एग्रीमेंट डिसएग्रीमेंट अलाउ है 110%, ठीक है? बल्कि मोस्टली आपको डिसएग्री करना चाहिए, आप सेफ साइड पे होते हैं ज्यादा, ठीक है? ओके मैम, थैंक यू। यस मैम। अच्छा जी, अदनान जी, अदनान का क्वेश्चन है। जी अदनान जी मैम, मेरा क्वेश्चन जो है ना ये सदब से बिल्कुल रिलेटेड ही है, तो मैं आपको थोड़ा सा डायरेक्टली बताऊंगा, ये 2018 का जो अटेम्प्ट आई है इसमें आप जरा लास्ट क्वेश्चन देखें ना, तो इसका कोई बिल्कुल भी लिंक बनता ही नहीं है ऊपर वाली जो कॉम्प्रिहेंशन है उससे। तो मैं ये पूछना, इसमें इसने पूछे ऊपर वाला मैन और सिविलाइजेशन का, उसने पूरी प्रेसी में डिस्कस कर रहा है कॉम्प्रिहेंशन में, और जो क्वेश्चन पूछते हैं कि वो कह रहा है कि आप कुछ ऐसे प्लान बनाए जहाँ पे आप वर्ड में पॉवर्टी को खत्म कर सके, तो ये हम लोग कैसे इसको डील करें? वेरी गुड क्वेश्चन, देखिए बिल्कुल आपको करना चाहिए, उसने आपकी अपनी ओपिनियन मांगी है, आप करंट अफेयर पढ़ते हैं, आपको ये बात अंडरस्टैंड करनी चाहिए कि आपके सामने हर तरह का, जिस तरह की आपकी इतनी प्रैक्टिस होनी चाहिए, वो आपको कहे ना अभी आप इस पे ये लिख दे वर्ल्ड मैयर्स, पॉवर्टी मैयर्स, पॉलिसी मैयर्स, कुछ भी कह दे, तो यू मस्ट बी एबल टू डू दिस।
वो तभी पॉसिबल है भाई आपकी, जब आपकी रीडिंग अच्छी होगी और जब आपकी डेली बेसिस पे राइटिंग होगी। राइटिंग इज अ प्रोसेस, राइटिंग इज अ स्किल, एक दिन में नहीं आती। हम आज के लोग मोस्टली सीएसपी बन के कहते हैं यार मेरे लिए तो मुश्किल ही कोई नहीं था, मैंने तो ऐसे कर लिया, मैं तो सिर्फ 2 घंटे पढ़ता था। ये सिर्फ आपको मिसगाइड करते हैं, ठीक है। सही अगर मैं आपको बात बताऊं ना, मैंने 2 बार अटेम्प्ट दिया, अल्हम्दुलिल्लाह दोनों बार सक्सेसफुल रही हूँ, तो उसमें ये वजह है कि आपने अपनी दिल की बात करनी है, इनकी बातों पे छोड़े, आपने डेली प्रैक्टिस करनी है, आपको कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए यू मस्ट बी एबल टू आंसर, ठीक है। और वो जनरली होता है, कोई ऐसा नहीं होता कि अब आपको कहे के ये बता दे UNDP में आजकल कौन सी पॉलिसी चल रही है, ऐसा नहीं है। जेनेरिक नेचर के होंगे जिसका आप आंसर कर पाते हैं। अब इससे आपका कंसर्न नहीं होना चाहिए कि वो रेलिवेंट है पैराग्राफ के इररेलीवेंट है, उसने आपसे क्वेश्चन पूछा है। सो आपको मेंटली प्रिपेयर रहना, हर लिहाज से आपको जो है ना आंसर करना आना चाहिए। मैम एक दफा वो बंदा कंफ्यूज हो जाता है कि क्योंकि जो क्वेश्चन वाज रिलेटेड टू कॉम्प्रिहेंशन, ऊपर जो पैराग्राफ दिए हुए हैं तो उससे रिलेटेड है, तो उससे फिर बंदा